3 मिलियन होम्स पाकिस्तान भर में गरीब तरीन लोगों के लिए बनाना है, तो इंशाल्लाह हम वो ना सिर्फ पक्का घर बनाएंगे मगर मालिकाना हकूक दिलवाएंगे, और वो मालिकाना हकूक हम घर का ख़वातीन का नाम करेंगे। ये जो सिंध के सैलाब मुतासरीन के लिए पक्का घर अब बन रहा है, साथ साथ वहाँ हम मालिकाना हकूक दिलवा रहे हैं। तो हम यहाँ भी चाह रहे हैं, मुल्क भर में चाह रहे हैं कि जो गरीब तरीन औरतें हैं उनके लिए हम एक ये काम करें। दूसरा, जो तमाम मुल्क में कच्ची आबादियां हैं, अब अपने इलाके में जाएंगे, अब उन कच्ची आबादियों में जाके मेरा पैगाम पहुंचाएं कि हम वो कच्ची आबादी में रहने वाले लोगों को भी उनको मालिकाना हकूक दिलवाएंगे, उनके घर के ख़वातीन के नाम करेंगे और रातों रात उनको मुआशी तौर पे मजीद मजबूत बनाएंगे इंशाअल्लाह ताला। हम अपने जो नौजवान हैं, जो